अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, थर स्टूडियो यूट्यूब चैनल में आप सब दोस्तों को खुशामदीद कहते हैं। पंजाब में होने वाले बारिशों के ख़तरनाक सिलसिले के बारे में अपडेट दूंगा। उससे पहले आप सब दोस्तों से छोटी सी गुजारिश है कि मेरा यूट्यूब चैनल थर स्टूडियो को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को आखिर तक देखें। दोस्तों, सूबा पंजाब में कल से बहुत ही ख़तरनाक बारिशों का सिलसिला शुरू हो गया है। इस वक्त ये आप लाइव मनाज़र देख सकते हैं, ये इस्लामाबाद की हैं। सड़कें पानी से भर चुकी हैं, पानी लोगों के घरों के अंदर आ चुका है, दुकानें भी पानी से भर गई हैं। बहुत ही ख़तरनाक बारिशों का सिलसिला जारी है। आप देख रहे हैं किस तरह से जो है वो गाड़ियां पानी में डूब रही हैं। इस तरह बहुत ही नुकसान हुआ है और ये बारिशों का मज़ीद सिलसिला इस हफ्ते तक जारी रहेगा। मैंने आपको कल वीडियो में बताया था कि पंजाब के इलाकों में गरज चमक के साथ बारिशों का सिलसिला कल से शुरू हो जाएगा। इसी सिलसिले के बायस इस्लामाबाद की सूरत आपके सामने है। तो मज़ीद ये बारिशें इस हफ्ता तक चलेगी। वीडियो देखने का शुक्रिया। मज़ीद अपडेट के लिए देखते रहें हमारा यूट्यूब चैनल थर स्टूडियो। साथ साथ सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबा दें ताकि आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंच सके। अपना ख्याल रखिएगा। शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।